Hello students, once again I am with you with the book The Spring Blossom Workbook General English Class 10th Lesson number 5 The Sneeze. This is the part 5 of The Sneeze, but from the workbook this is the first of lesson 5. This is lesson 5 The Sneeze workbook. First we will do the word power. Word power. Pick out the odd ones. Odd ones, odd यानी होता है बाकी सबसे हटकर, भिन्न. तो हमारे पास यहाँ पर देखें हर नंबर पे चार ऑप्शन दिए हुए हैं. इन चार में से कोई तीन लगभग एक से समूह के होंगे और कोई एक हटकर होगा. तो देखें मटर, मम्बल, मरमर, ये सब जो साउंड हैं बहुत कम साउंड आते हैं, फुसफुसाहट के साथ आते हैं, हकलाहट के साथ आते हैं, अस्पष्ट होते हैं. लेकिन वर्ड है क्राई. क्राई मतलब जोर से चीखना. तो ये आपका ऑड वन हो जाएगा. नेक्स्ट है बी. पीजेंट, फार्मर, प्लाउमैन, ऑफिसर. तो पीजेंट यानी होता है कृषक, फार्मर यानी होता है किसान, प्लाउमैन मतलब हलधर, हल चलाने वाला व्यक्ति, और ऑफिसर यानी होता है किसी ऑफिस में काम करने वाला व्यक्ति. तो इसमें ऑड वन हो जाएगा ऑफिसर. एम्बेरेस्ड. एम्बेरेस्ड यानी चिढ़ना है ना, पसंद नहीं करना, यानी परिस्थिति से समायोजित नहीं हो पाना. अनकंफर्टेबल. अनकंफर्टेबल यानी होता है आराम महसूस ना करना. हॉरिफाइड यानी डरा हुआ सा, ये भी आराम में नहीं है व्यक्ति. और फोर्थ वन है प्लीज्ड. प्लीज्ड यानी खुश. तो बाकी के जो तीन शब्द हैं जो परिस्थितियों से व्यक्ति सामंजस्य नहीं बिठा पा रहा है, और एक चौथा जो है वो प्लीज्ड, मतलब ये ऑड वन हो गया आपका. नेक्स्ट है अपोलोजाइज. अपोलोजाइज यानी क्षमा मांगना. रिपेंट यानी पश्चाताप करना. रिग्रेट यानी भी पश्चाताप होता है. और रिजेंट यानी होता है बुरा मानना, क्रोध करना. तो बाकी जो तीन हैं शुरू के शब्द वो पश्चाताप करने से, क्षमा मांगने से संबंधित हैं. और जो चौथा वाला है रिजेंट, ये है क्रोध करना, बुरा मानना. तो ये आपका ऑड वन हो जाएगा. नेक्स्ट है क्वेश्चन बी. गिव वन वर्ड फॉर द फॉलोइंग. नीचे दिए हुए जो सेंटेंसेस हैं इनके लिए हमको एक शब्द ढूंढना है, और ये शब्द द स्नीज जो स्टोरी है उसमें से ही हमको लेना है. द फर्स्ट लेटर ऑफ द वर्ड इज़ गिवन एज अ हिंट. हमको हिंट के रूप में हर एक इसके सामने पहला जो अक्षर है वो दिया हुआ है. तो ए पे जाएं हम. हैविंग नो और लिटिल हेयर ऑन हेड. सिर पर बाल नहीं होना या बहुत कम बाल होना, उसको बोलते हैं बाल्ड, गंजापन. तो हमारे पास बी वाला है. अ थिएटर वेयर प्लेज आर प्रेजेंटेड. एक ऐसा थिएटर जहाँ पर ड्रामा परफॉर्म किए जाते हैं, ड्रामा का, नाटकों का मंचन किया जाता है. तो वो ओ से शुरू होना है, तो शब्द है हमारा ओपेरा हाउस. नेक्स्ट है टू आस्क समवन अ लॉट ऑफ क्वेश्चंस. किसी से बहुत सारे प्रश्न पूछना. ये आई से शुरू होना है, तो शब्द है हमारा इंटरोगेट. इंटरोगेट. नेक्स्ट है लेस वरीड. लेस वरीड, यहाँ लेसन के अनुसार जो वर्ड दिया है कम चिंतित होना. कम चिंतित होने के लिए आर से शब्द जो दिया है लेसन में वो है रीएश्योर, यानी पुनः निश्चित कर लेना, संतुष्ट हो जाना. तो जब व्यक्ति संतुष्ट हो जाएगा तो उसकी चिंताएं कम हो जाएंगी. तो शब्द हमारा जो है वो है रीएश्योर. नेक्स्ट है सी. Here are a few words beginning with break. यहाँ कुछ शब्द दिए हुए हैं जो ब्रेक शब्द से आरंभ होते हैं. स्टडी द मीनिंग केयरफुली. इसकी मीनिंग हमको ध्यानपूर्वक पढ़नी है. एंड फिल इन द ब्लैंक्स इन द फॉलोइंग सेंटेंसेस. और नीचे कुछ सेंटेंसेस दिए हैं, वहाँ पर इनको हमें फिलअप करना है.
पहला जो वर्ड है वो दिया है ब्रेक इन। ब्रेक इन की मीनिंग है, उसके सामने ही दी हुई है, गो इनटू अ प्लेस बाय ब्रेकिंग अ डोर, विंडो और वॉल। किसी स्थान पर दरवाज़ा, खिड़की या दीवार तोड़कर अंदर पहुंचना। दूसरा शब्द दिया है ब्रेक ऑफ। ब्रेक ऑफ का मतलब होता है टू एंड समथिंग सडनली, सच एज डिप्लोमेटिक रिलेशंस एंगेजमेंट, यानी किसी चीज़ को अचानक से समाप्त कर देना। अब किसी चीज़ में उदाहरण दिया है डिप्लोमेटिक रिलेशंस यानी कूटनीतिक संबंध, एंगेजमेंट यानी सगाई, एकदम से तोड़ देना उसको बोलेंगे ब्रेक ऑफ। नेक्स्ट वर्ड दिया है ब्रेक आउट। ब्रेक आउट का मतलब होता है बिगनिंग ऑफ समथिंग अनप्लेजेंट सडनली लाइक वॉर, डिसीज एट्सेट्रा, यानी किसी बीमारी का अथवा युद्ध का जो कोई भी अनप्लेजेंट यानी नाखुश करने वाली चीज़ है वो यदि एकदम से आरंभ हो जाए उसको बोलते हैं ब्रेक आउट। नेक्स्ट है ब्रेकअप। ब्रेकअप यानी टू बिगिन द स्कूल हॉलीडेज, यानी छुट्टियाँ के बाद छुट्टियों का आरंभ होना। ब्रेकअप यानी छुट्टियों का आरंभ होना। व्हेन अ स्कूल क्लोजेज एट द एंड ऑफ टर्म, जब स्कूल अपने सेशन समाप्ति के बाद बंद होता है उसे बोलेंगे ब्रेकअप। ब्रेक डाउन, इफ अ मशीन और अ कार ब्रेक्स डाउन इट स्टॉप्स वर्किंग, यानी यदि कार या कोई मशीन एकदम से बंद हो जाती है और काम करना बंद कर देती है तो उसको बोलते हैं ब्रेक डाउन। दूसरी मीनिंग दी है इफ़ ए पर्सन ब्रेक्स डाउन ही और शी स्टार्ट्स टू क्राई, और यदि कोई व्यक्ति ब्रेक डाउन होता है तो वो रोना चालू कर देता है। तो अब इसके नीचे हमारे पास शब्द दिए हुए हैं, फिल इन द ब्लैंक्स, वो करते हैं हम। इंडिया थ्रेटन्ड टू ब्लैंक रिलेशंस विथ दैट कंट्री। इंडिया थ्रेटन्ड टू ब्रेक ऑफ रिलेशन विद दैट कंट्री, भारत ने चेतावनी दी कि उस देश से वह संबंध ब्रेक ऑफ कर लेगा, मतलब डिप्लोमेटिक संबंध समाप्त कर लेगा। नेक्स्ट है द थीव्स ब्रेक इन थ्रू अ विंडो। ये जो मैंने डिफरेंट कलर से लिखा है, ब्रेक इन मतलब दीवार, खिड़की या दरवाज़ा तोड़कर घुसना, तो चोर खिड़की तोड़कर अंदर घुसे। अ फायर ब्रोक आउट लास्ट नाइट, यहाँ देखिए हमने ब्रेक आउट नहीं लिखा है क्योंकि लास्ट नाइट बोल रहा है तो यानी कल की बात हो गई, तो पास्ट टेंस की बात है, इसलिए ब्रेक चेंज हो जाएगा पास्ट टेंस में ब्रोक। तो पिछली रात आग लग गई। व्हेन डू यू ब्रेकअप फॉर क्रिसमस, आप क्रिसमस की छुट्टियाँ कब स्टार्ट कर रहे हैं। वी वेयर लेट बिकॉज आवर कार ब्रोक डाउन, यहाँ पे ब्रोक डाउन मतलब बंद हो गई, हम लेट हो गए क्योंकि हमारी कार बंद हो गई। ही ब्रोक डाउन व्हेन ही हर्ड द बैड न्यूज़, वह रोने लगा जब उसने दुखद खबर सुनी। नाउ कम टू द बॉटम ऑफ द पेज। पेज में सबसे नीचे दिया हुआ है रीडिंग टाइम, पेज नंबर 23 में। तो बहुत ही अच्छी स्टोरी आप लोगों के सामने है, एक छोटा सा उदाहरण ये, और इम्पॉर्टेंट भी है। 2015 में अनसीन पैसेज के रूप में आपके एग्ज़ाम में आ चुका है ये। तो क्या कह रहा है क्वेश्चन, रीड द फॉलोइंग पैसेज एंड आंसर द क्वेश्चंस दैट फॉलो। पैसेज को ध्यानपूर्वक पढ़ना है और उसके नीचे जो क्वेश्चन दिए हैं उनको सॉल्व करना है। तो हमारा पैरा क्या कहता है, एन अमेरिकन एनलिस्टेड हिमसेल्फ इन द स्पेनिश आर्मी, एक अमेरिकन व्यक्ति ने अपना नाम लिस्ट में लिखवा दिया। एनलिस्टेड यानी लिस्ट में लिखवा देना, कहाँ पे, स्पेन की आर्मी में अपना नाम लिखवा दिया। ही डिड नॉट नो द स्पेनिश लैंग्वेज, उसे स्पेन की भाषा, स्पेनिश भाषा नहीं आती थी। द कमांडर इन्फॉर्म्ड दैट द किंग वुड कम ऑन इंस्पेक्शन आफ्टर 6 months, कमांडर ने बताया उस नए व्यक्ति, अमेरिकन व्यक्ति को कि राजा 6 माह बाद इंस्पेक्शन के लिए यानी निरीक्षण के लिए आएंगे।
द किंग यूजुअली आस्क्ड 3 क्वेश्चंस। राजा सामान्यतः 3 प्रश्न पूछते हैं। वॉट इज योर एज, तुम्हारी उम्र कितनी है। सिंस व्हेन हैव यू बीन इन आर्मी, तुम कब से इस आर्मी में हो। एंड आर यू सेटिस्फाइड विद योर लॉजिंग एंड बोर्डिंग, क्या तुम संतुष्ट हो यहाँ की लॉजिंग और बोर्डिंग, रहने और खाने की व्यवस्था से संतुष्ट हो क्या। द कमांडर टॉट हिम द आंसर्स, कमांडर ने उसे आंसर्स को याद करवा दिया, सिखा दिया। टॉट करना यानी सिखा देना। एंड ही क्रेम्ड देम, और जो अमेरिकन व्यक्ति था उसने उन आंसर्स को क्रेम कर लिया। क्रेम कर लिया मतलब रट लिया। एज यूजुअल द किंग केम ऑन इंस्पेक्शन, जैसा सामान्यतः होता है राजा इंस्पेक्शन के लिए, निरीक्षण के लिए आया। लुकिंग एट द न्यू सोल्जर ही आस्क्ड, नए सिपाही को देखते हुए उसने पूछा। सिंस व्हेन हैव यू बीन इन माई आर्मी, तुम कब से मेरी आर्मी में हो। सर 25 ईयर्स, रिप्लाइड द सोल्जर, वो जो सिपाही था उसने तुरंत जवाब दिया, सर 25 वर्षों से। द किंग वॉज टेकन अबैक, राजा बड़ा अचंभित हो गया। टेकन अबैक यानी अचंभित हो गया। ही आस्क्ड हिम द सेकेंड क्वेश्चन, देन व्हाट इज योर एज, तो फिर तुम्हारी उम्र कितनी है। सर 6 मंथ, द सोल्जर हम्बली रिप्लाइड, और जो सिपाही था बड़ा विनम्र होके बोला, सर 6 महीने। नेक्स्ट क्वेश्चन, एम आई मैड और यू, क्या मैं पागल हूँ कि तुम। द किंग आस्क्ड इरिटेटिंगली, इरिटेटिंगली यानी चिढ़कर पूछा राजा ने। सर बोथ द वॉज द क्विक आंसर, और बहुत जल्दी से जो आंसर दिया गया वो था, सर हम दोनों ही। मतलब कि ये जो पैसेज था ये इस बात में जोर डालता है कि कोई भी चीज़ रटना नहीं है, समझना है। अब राजा ने 3 क्वेश्चन पूछते हैं, 3 क्वेश्चन की सीक्वेंस बदल दिए उन्होंने, उसका क्रम चेंज कर दिए। तो सोल्जर का जवाब उसने जो याद किया था उस क्रम के अनुसार था। तो उसने अपनी उम्र की जगह ये बता दिया कि वो कब से आर्मी में है, और जब ये पूछा गया कि उम्र कितनी है तो उसने यानी आर्मी में कब से है तो अपनी उम्र बता दिया, और जब उम्र बताना था तो कब से आर्मी में है वो बता दिया। और पूछा गया मैं पागल हूँ कि तुम, तो बोल दिया हम दोनों ही पागल हैं। इस तरीके से पूरा अर्थ का अनर्थ हो गया। इसलिए रटना नहीं है, हमको समझ के काम करना है। अब हम इसके क्वेश्चन आंसर करेंगे। तो लेसन 5 के ये जो हमने अभी पैसेज पढ़ा उसके क्वेश्चन आंसर्स हैं। क्वेश्चन 1, व्हाट वाज द प्रॉब्लम ऑफ द सोल्जर, सोल्जर की क्या समस्या थी। आंसर है, द प्रॉब्लम ऑफ द सोल्जर वाज दैट ही डिड नॉट नो द स्पेनिश लैंग्वेज, सोल्जर की समस्या थी कि वह स्पेन की भाषा नहीं जानता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाउ डिड द कमांडर हेल्प द सोल्जर, कमांडर ने सोल्जर की मदद कैसे की। सोल्जर यानी सिपाही। आंसर है, द कमांडर टॉट द सोल्जर द आंसर दैट द किंग यूजुअली आस्क्ड एनी न्यू सोल्जर, कमांडर ने नए सिपाही को वो प्रश्न सिखा दिए जो सामान्यतः राजा पूछा करते थे। द सोल्जर क्रैम्ड द आंसर, और सोल्जर ने उन आंसर्स को रट लिया। क्रैम्ड यानी रट लेना, बिना समझे, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वाई वॉज द किंग सरप्राइज, राजा आश्चर्यचकित क्यों हुआ। आंसर है, द किंग वॉज सरप्राइज्ड बिकॉज द न्यू सोल्जर टोल्ड हिम दैट ही हैड बीन सर्विंग इन हिज आर्मी फॉर 25 ईयर्स, राजा इस बात से आश्चर्यचकित हुआ कि सोल्जर ने जवाब दिया कि वह उसकी आर्मी में 25 वर्षों से काम कर रहा है। तो इस तरीके से उसकी उम्र ही 25 वर्ष थी, जिसे उसने ये बताया कि वो 25 वर्ष से काम कर रहा है। तो राजा इस बात पे सरप्राइज हो गया। तो यहाँ पर हमारे क्वेश्चन एंड आंसर का सेशन भी समाप्त होता है। तो आज हमने किया
लेसन 5 द स्नीज का वर्कबुक का पोर्शन। और अगर आपको यह वीडियो पसंद आ रहा है और आप चाहते हैं कि आपको इसके नए मेरे और बनाए वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अपनी कॉपी में ये सारे क्वेश्चन आंसर्स और एक्सरसाइज कर लें। थैंक यू। हैव अ गुड डे।